दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसे इंसान से मिलाऊंगा जो इतने खर्राटे लेता है, जिसने मेरी ज़िंदगी ख़राब करके रखी है। और ऐसे लोगों को उल्टा, मैं बोल रहा हूँ उल्टा टांग देना चाहिए। उल्टा टांग पूरी रात याद मुझे सोने नहीं देता है। मैं पुलिस कंप्लेन करूँ, सीबीआई इंक्वायरी करूँ, क्या करूँ, पर इसका कोई सोल्यूशन आप मुझे बताओ प्लीज़। प्लीज़ मैं परेशान हो गया इस आदमी से। प्लीज़ मैं आपको दिखाता हूँ इस इस बेशरम इंसान का चेहरा। प्लीज़ जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस इंसान ने मेरी ज़िंदगी ख़राब कर दी है। मेरी ज़िंदगी नर्क बना दी है, नर्क। मैं परेशान हो चुका हूँ इस इंसान से। प्लीज़ कोई पुलिस कंप्लेन, कोई भी कंप्लेन कर दीजिए, बस इस इंसान से मेरे को छुटकारा दिलाइए प्लीज़। प्लीज़ मैं नहीं देख सकता इसको और ऐसे। कुछ करिए दोस्तों, कमेंट करके बताइए मैं क्या करूँ।